हेलो एवरीवन, दिस इज अनिल कुमार गुप्ता। वेलकम टू ऑल ऑफ यू ऑनलाइन यूट्यूब क्लास। एंड टुडे आई एम गोइंग टू टीच यू क्लास थर्ड साइंस। एंड यू ऑल्सो नो बिफोर क्लासेस आई विल डिस्कस अबाउट आवर फर्स्ट चैप्टर लिविंग एंड नॉन लिविंग। सो यू ऑल्सो नो व्हाट इज लिविंग थिंग एंड व्हाट इज नॉन लिविंग थिंग। ओके, but today I am going to teach you that's characteristics of living thing. You also know what is living thing, it means which things have take eat, grow and breathe, that's called living thing. Just opposite it means which things have not take breath, grow food, it is called non-living. Okay, so what is the characteristics of living thing? What is characteristics of living thing? My dear students, today discuss about our characteristics of living thing. Okay, that's all living things have certain A special feature which different them from non-living thing. Let us know more about it. Means that's a very different from living thing and non-living thing. So that's living thing different from non-living thing. So what's different? You see here, just like one baby here. First, when baby born, after that baby, after 1 year, 2 years, that's called child. And after some year, it means 15, that's a young man. So that's the growing condition, and that says growing, it means living thing grow. You also know which things have take grow, which things grow, that's called living thing. You also know, see here, young man and last stage of man, old man, that's the living thing grow. You also know, and just like example for another things here, seed, then seed convert, after some time convert in seeding. Okay, and next plant, next tree. So that's the just like a format of growing. Okay, so you understand that first thing is characteristics of living thing grow. Okay, next here, second topic means living thing breathe. प्यारे बच्चों, इसका कहने का मतलब कि फर्स्ट टॉपिक जो था इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में, पहला आपको क्या था, लिविंग थिंग्स कैन ग्रो, इट मींस लिविंग थिंग ग्रो कर सकता है, जैसे ऑल लिविंग थिंग ग्रो एंड चेंज, एग्जांपल अ बेबी ग्रो इनटू अ एडल्ट मैन। ओके, अनदर नेक्स्ट पॉइंट, लिविंग थिंग्स ब्रेथ, यानी लिविंग थिंग सजीव वस्तुएं श्वास लेती हैं, कैसे, सो ऑल लिविंग थिंग्स नीड एयर टू ब्रेथ। यू ऑल्सो नो इफ एयर इज नॉट अवेलेबल देन वी कांट सर्वाइव आवर लाइफ एंड वी कांट टेक ब्रेथ। ओके, डिफरेंट एनिमल्स ब्रेथ थ्रू डिफरेंट पार्ट्स। ओके, यानी जैसे कि हम श्वास नोज से लेते हैं, वैसे ही सभी एनिमल्स के जो ब्रीथिंग सिस्टम रहता है वो अलग रहता है। जैसे वी ब्रेथ थ्रू विथ लंग्स। ओके, बट फिश ब्रेथ विथ गिल्स, एंड नेक्स्ट इंसेक्ट ब्रेथ विथ देयर होल्स। ओके, नेक्स्ट प्लांट्स ब्रेथ देयर एस्टोमाटा। सो दैट्स द लिविंग थिंग ब्रेथ्स। हाउ टू टेक ब्रेथ, all different animals, different living things take breath in different parts, just like plant take with stomata. It means what is stomata? Just like here, plant breath through teeny holes in their leaves are called stomata, and non-living things do not breathe. You also know which things not take a
ब्रेथ, दैट्स कॉल्ड नॉन लिविंग थिंग. ओके, एंड थर्ड पॉइंट, लिविंग थिंग नीड फूड. इफ लिविंग थिंग नॉट टेक फूड, देन लिविंग थिंग नॉट सर्वाइव हर लाइफ. इट ऑल लिविंग थिंग्स नीड फूड एंड वाटर टू ग्रो, टू गेट एनर्जी फॉर वर्क एंड प्ले. यानी कि लिविंग थिंग्स को फूड की सबसे आवश्यकता होती है कोई कार्य करने के लिए, ग्रो करने के लिए, और कार्य करने के लिए आपको एनर्जी चाहिए, और खेलने के लिए भी आपको एनर्जी चाहिए. उस एनर्जी के लिए, आपको भोजन चाहिए. ओके, इट मीन्स जस्ट लाइक हियर, ग्रीन प्लांट्स प्रिपेयर देयर ओन फूड यूजिंग वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफिल एंड सनलाइट. सो एंड ग्रीन प्लांट्स ऑल्सो, दैट्स अ लिविंग थिंग. एंड ग्रीन प्लांट्स टेक prepare own food with the help of light, water, carbon dioxide and chlorophyll. Okay, animals get their food and either from plants or another plants. Okay, next living things feel change. Living thing feels also change. So what, most of animals feel living things around them through their sense organ. Like, you also know how many sense organ there are. 5 sense organ: eyes, ear, nose, skin and tongue. And we feel with their support of sense organ. Okay, if sense organ, they feel hunger, thirsty, pain, fear and react accordingly. It means with the help of sense organ we can feel. Okay, unlike animal, plants do not have sense organ to feel. It means plant have not sense organ. Okay, and however, there are some expectations leave of touch me not. Plants close when they are touched. Sunflower opens at sunrise according to the movement of the sun. It means if morning time when sun rising, then west to east. East to west, just like here, if sun is available here, then sunflower face here, then sunflower that. Okay, so that's the sunflowers also can feel. Another things here, living thing move. It means one place to another place with the help of our foot, legs, fins, wings, etc. It is most of the animals show movement. That's the living thing movement. Okay, and they move around to find wood, water, shelter and protection. Different animals use different body part to move. It means different types of living thing use different, just like horse legs, fish fins, bird wings, butterfly wings, human beings foot. So that's, and another thing, plant do not move from one place to another. Why? Because he is not move. Why? Because he is not foot. Okay, and non-living things cannot move on their own. It means non-living things can't move one place to another place. Okay, they move only when someone moves them. It means just like example for car, when anyone drive after that change position, just like here when boys push the
बॉयज पुश द चेयर देन मूव द लीव द वन प्लेस टू अनदर प्लेस ओके एंड देख नेक्स्ट ईयर लिविंग थिंग्स रिप्रोड्यूस यू ऑल्सो नो लिविंग थिंग्स ऑल्सो रिप्रोड्यूस सो वाई रिप्रोड्यूस मीन्स वन प्रोडक्ट वन जस्ट लाइक हियर हैन गिव एग आफ्टर दैन एग इन आउट आउट फ्रॉम एग चिक ओके जस्ट लाइक हियर ऑल लिविंग थिंग्स प्रोड्यूस मोर ऑफ देयर काइंड दिस इज कॉल्ड रिप्रोडक्शन सो दैट्स थिंग्स यू ऑल्सो रिमेंबर वाट इज रिप्रोडक्शन सो ऑल लिविंग थिंग्स प्रोड्यूस मोर ऑफ देयर काइंड दिस इज कॉल्ड रिप्रोडक्शन ओके एंड एनिमल्स प्रोड्यूस बाय लेइंग एग्स और गिविंग देयर बेबीज इट मीन्स वेन लिविंग थिंग प्रोडक्शन How to possible? That's a first form by eggs and second form by babies. Okay. So next here, plants reproduce it two ways. Plants का जो reproduction होता है वो two ways होते हैं और वो कौन कौन से होते हैं वो आपको हम बताते हैं फर्स्ट में by seed, just like with the help of seed. Seed means बीज के द्वारा जो होता है रिप्रोडक्शन होता है किसका प्लांट्स का ओके एंड नेक्स्ट सेकेंड जो होता है वो बाय प्लांट्स के द्वारा जैसे किसी प्लांट्स को जब ग्रो कराना है तो उसको हाफ कट करते हैं देन वी आल्सो ग्रो ओके जस्ट लाइक एग्जांपल फॉर रोज मनी प्लांट्स शुगर कैन एटीसी इज द ग्रो रिप्रोड्यूस बाय प्लांट ओके एंड wheat, rice, pulses, etc. is grow with the help of seeds. Okay. So next, non-living things do not reproduce. You also know. So my dear student, that's topic is plants. Plants. If question says, plant reproduce in how many ways? That's two ways. And write their name by seeds and by plants. Write some example of plants. By plant, how could reproduce? It means example, rose, money plant, sugar cane, etc. Okay, next our topic. Just like here, you see environment. What is environment? Environment means पर्यावरण ओके सो व्हाट इज एनवायरनमेंट इट मींस ऑल लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स अराउंड अस अफेक्ट आवर लाइफ एंड मेक आवर एनवायरनमेंट इट मींस जस्ट लाइक इन लोकल लैंग्वेजेस विच थिंग्स अवेलेबल इन सराउंडिंग अस दैट्स कॉल्ड एनवायरनमेंट यानी हमारे आसपास की जो वस्तुएं होती हैं वो हम उसे एनवायरनमेंट वातावरण कहते हैं ठीक है एवरी ऑर्गेनिज्म लिव इन अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ एनवायरनमेंट विच इज कॉल्ड हैबिट देयर आर टू क्वेश्चंस फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज एनवायरनमेंट दैट्स ऑल लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स अराउंड अस अफेक्ट आवर लाइफ एंड मेक योर ओन एंड एवरी ऑर्गेनिज्म मूवमेंट इन अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ एनवायरनमेंट विच इज कॉल्ड हैबिटेट सो व्हाट इज हैबिटेट इट मीन्स यू राइट हियर टू हैबिटेट दैट्स अ हैबिटेट ओके नेक्स्ट इफ देयर इज एनी चेंज इन द हैबिटेट इट अफेक्ट्स ऑफ ऑर्गेनिज्म लिविंग देयर यानी उसके आसपास की रहने की जो व्यवस्था होता है उसके द्वारा उनके अंदर कुछ चेंजिंग मिलता है ओके एंड नेक्स्ट टू लिव एंड
एंड लीव एंड हेल्थी लाइफ वी मस्ट कीप आवर इन्वायरमेंट क्लीन। यानी कि यदि हमें हेल्दी और स्वस्थ रहना है तो हम अपने आसपास के वातावरण को क्लीन साफ सुथरा रखेंगे। मेनी ह्यूमन्स एक्टिविटी हैव ब्रॉड ड्रास्टिक चेंजेस इन आवर इन्वायरमेंट। सम एक्टिविटीज आर, यानी कुछ ऐसे भी वर्क होते हैं जिसके द्वारा हमारा वातावरण प्रदूषित होता है। ओके, दैट्स डिफॉरेस्टेशन, ओवर पॉल्यूशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, डिफरेंट टाइप ऑफ पॉल्यूशन। डिफॉरेस्टेशन मीन्स when large scale cut down the tree, it's called deforestation. ओके, यानी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पेड़ों की कटाई जब होती है तो हमारा वातावरण प्रदूषित होता है। एंड ओवर पॉल्यूशन, जब पॉल्यूशन ज़्यादा होगा तब भी प्रॉब्लम्स है। नेक्स्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन, इट मीन इंडस्ट्रीज की संख्या ज़्यादा बढ़ जाती है तो उस समय भी इन्वायरमेंट का प्रॉब्लम क्रिएट होता है। ओके, डिफरेंट ऑफ पॉल्यूशन, जस्ट लाइक अनदर टाइप ऑफ पॉल्यूशन, साउंड पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन, नॉइज पॉल्यूशन। ओके, एंड दैट्स होल टॉपिक्स इन नॉट गुड फॉर आवर एनवायरमेंट। ओके, सो माई डियर स्टूडेंट्स, you also keep clean, neat and clean your home and your surrounding us, it means your environment. Okay, and that's the last topic is how to maintain a good and healthy environment. आप अपने इन्वायरमेंट को कैसे मेंटेन करके रखेंगे गुड एंड हेल्दी। फर्स्ट पॉइंट सेज कीप योर सराउंडिंग अस, इट मींस आस पास की वस्तुएं, आस पास के स्थान के आप साफ सुथरा रखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक, प्लांट एज मेनी ट्रीज एज यू कैन एंड नेचर देम, इट मींस you think and you also grow more than plants, then you also help our environment. Okay, and avoid deforestation, yani deforestation ko कम करेंगे, उसे ख़त्म करेंगे, डिफॉरेस्टेशन को रोकेंगे। डू नॉट वेस्ट पेपर, इट विल ऑटोमेटिकली रिड्यूस डिफॉरेस्टेशन, इट मीन्स आप जो पेपर का यूज़ करते हैं वो तो ठीक है, बट रीयूज़ यानी कि आप उसका जो मिसयूज़ करते हैं उसे कम करें, वेस्ट कम करें, तो आपको ऑटोमेटिक ही आपका डिफॉरेस्टेशन कम हो जाएगा। नेक्स्ट, फॉलो द प्रिंसिपल ऑफ रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल। सो माय डियर स्टूडेंट्स, यू नो व्हाट इज रिड्यूस, व्हाट इज रीयूज एंड व्हाट इज रिसाइकल। रिड्यूस मींस व्हिच थिंग्स वी हैव यूज दैट्स कम, दैट्स लिटिल बिट यूज, इट मीन्स जो आप वस्तु को यूज करते हैं उसे यूज करना कम करें, और रीयूज का मतलब जो यूज कर चुके हैं यानी जो आप यूज किए हैं उसी से, जैसे रिड्यूस मीन्स क्या हुआ, कम करना, और रीयूज का मतलब इसी वस्तु को आप फिर से यूज करेंगे, और रिसाइकल का मतलब कि फिर इसी के द्वारा आपका ये जो वर्क है वो चलता रहेगा। ठीक है, तो इट मीन्स माय डियर स्टूडेंट, यू फॉलो द थ्री प्रिंसिपल, रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल। ओके, रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल। ओके, देन योर इन्वायरमेंट क्लीन, देन योर इन्वायरमेंट क्लीन। सो माई डियर स्टूडेंट, टूडेज आवर फर्स्ट चैप्टर इंड, बट आई थिंक some students have any problem, then you also ask, and I also say you stay home and save your life and continue your study, and that's your question answer. So my dear students, you make your question answer if you have any problem, and you also ask me. Okay, and then in description box if you want to any things, you also
कमेंट इट. ओके, सो स्टे होम एंड सेफ योर लाइफ एंड कंटिन्यू योर स्टडी. थैंक यू.